सो गाइस, कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो पोस्ट किया था द एविएशन माइंड चैनल पे, स्टेप बाय स्टेप सैलरी ग्रोथ इन एमी। तो उसमें से एक भाई हैं जो यूट्यूब पे कमेंट कर रहे हैं कि रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑफ दिस कोर्स, यानी कि अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो रिटर्न कितना मिलेगा। तो क्या आप बिजनेस करने जा रहे हो? एमी कोर्स एक बिजनेस है जिसमें आप इन्वेस्ट करोगे तो आप रिटर्न का आप एक्सपेक्टेशन रख रहे हो। इससे अच्छा जाके बिजनेस कर लो। एमी कोर्स करो ही ना, बिकॉज एमी कोर्स बिजनेस नहीं है।